Hey guys, welcome to another. चुप, बिल्कुल चुप। जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में कहा था कि मैं अगली बार आपको पक्का एक अच्छी जगह का ब्लॉग दूंगा। आज वो वीडियो नहीं आ रही है। अबे साले झूठ बोलो। मैं झूठ नहीं बोल रहा, वीडियो आएगी, पक्का आएगी। तुम लोगों को मुझ पे विश्वास है ना? नहीं। लेकिन वीडियो आएगी। अब वो कब आएगी मुझे भी नहीं मालूम। लेकिन आज, अभी, इसी वक्त नहीं, इसी वक्त नहीं, लेकिन आज हम करेंगे मोमोज ईटिंग चैलेंज। अच्छा, इसका ये हमारा मोमोज ईटिंग चैलेंज मेरे और एक मेरे दोस्त के साथ होने वाला है, जिसे मोमोज खाना बहुत पसंद है और मुझे भी मोमोज खाना बहुत पसंद है। तो सोचा यार इसका यूज करके कुछ कंटेंट ही बना लिया जाए। इस चैलेंज में आज जो भी जीतेगा उसे हारने वाले को देने पड़ेंगे 20 रुपए। मैं गरीब हूँ। तो फटाफट चलते हैं अपने मोमोज लेने। जैसा कि अभी आपने ब्लॉग में देखा, हम जा के अपने मोमोज लेके आ चुके हैं, जैसा कि ये रहे। और अभी देखते हैं हमारे कंपेटिटर ये तो टट्टी है। चैलेंज बिगिन। उसमें अंदर कर सकता है, खा ले। तीन एक साथ खा जा। यस यू कैन डू दिस, यू कैन डू दिस फास्ट। हंसी आ रही है मुझे। ओ भाई हमारे चैलेंज के विनर, और ये रहा इनका इनाम, पूरे 20 रुपए। ये कहाँ जा रहे हो? अरे ये भी मेरे ही है। दिस वाज द वीडियो गाइस। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। यार आप देखते तो हो वीडियो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करके जाते हो, तो मेक श्योर टू सब्सक्राइब। मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।